में तैयार होया 25 में बेचा 5000। नमस्कार, मैं हूं प्रमोद और आप देख रहे हैं सिरसातेज.com। इस समय हम नेशनल हाईवे पे हैं और आज हम आपको दिखाने जा रहे हैं मोटरसाइकिल। सही मायने में ये दो नाम है, जैसे मोटर और साइकिल। साइकिल के ऊपर मोटर है और ये बाइक बना दिया है हमारे साथ आप देख रहे हैं। ये अगर आपने मोटरसाइकिल आप तक नहीं देखा है तो आप देख लीजिए। सही मायने में इसको हम मोटरसाइकिल कह सकते हैं क्योंकि ये साइकिल है और उसके ऊपर ये मोटर जो है इंजन रख दिया है बॉक्सर का। आप देख रहे हैं सीधी तस्वीरों में। और ये इसका जो आविष्कार किया है उसके इंजीनियर भी इस समय हमारे साथ मौजूद हैं। इनकी एज 91 साल है। गांव इनका खुसर है, सिरसा जिले का ये गांव है खुसर, और मलागर सिंह इनका नाम है। खास बात ये है 2 लीटर की टैंकी है, 300 किलोमीटर जाता, 150 की एवरेज है इसकी 1 लीटर की। 1 लीटर की 150 किलोमीटर की एवरेज है इसकी। हाँ जी। कभी कभी आपने ऐसा बाइक देखा, ऐसा मोटरसाइकिल देखा जिसकी 150 की एवरेज हो? तो ये कर दिखाया है मलागर सिंह ने। स्पीड है 85-90 की इसकी स्पीड है। और आप देख रहे हैं तस्वीरों में सारी सुविधाएं यहाँ मौजूद हैं। इस पे ये मीटर है और ये दूसरा जो तेल का जो है दिखा रहा है ये इन्होंने लगाया हुआ है। नीचे ये जो बॉक्सर का इंजन है और ये तेल टैंक है पेट्रोल का। आगे इंडिकेटर है, दो काम करते हैं, पीछे भी इंडिकेटर लगा रखा है। आगे लाइट आप देख रहे हैं। ये साइकिल के ऊपर तैयार किया हुआ मोटरसाइकिल है। मोटर है और साइकिल है। डिस्क ब्रेक का डबल और डिस्क ब्रेक है, डबल डिस्क ब्रेक है। और रुकने में भी कोई तरह की परेशानी नहीं होती, अच्छे तरह से ये रुक जाता है। और इधर ये शीशा लगा हुआ है। पूरे जो ट्रैफिक नियम है वो सारी यहाँ आप देख सकते हैं। दोनों इंडिकेटर हैं, शीशा है और नीचे पीछे जो है ये लगा दिया है, पीछे भी इंडिकेटर है। और खास बात ये है कि 150 की एवरेज है इसकी। हम बात करेंगे, हमारे साथ मौजूद है इंजीनियर हैं जो इस मोटरसाइकिल के, मलागर सिंह। मलागर जी, जैसे आपने ये बनाया, आप बता रहे थे कि काफी ऐसे आपने काम किए हैं। आज ऐसा है, मैं 8 साल का था जब मैं ये मैकेनिकल लाइन में पढ़ा हूँ। लुधियाना यूनिवर्सिटी का जोगिंदर सिंह जो पहला इंजीनियर था ना, अब रिटायरमेंट है, नामधारी जी, उनसे भी मेरा संपर्क रहा। मैंने जिंदगी में बहुत काम किए, चनाई का काम भी किया, कोठियां का भी किया, पुला का भी किया, और भी लोहे के काम जितने एग्रीकल्चर सामान है सभी बनाया। ट्रालियां, ट्रैक्टर, मशीना, थ्रेशर, कंपाइना सभी काम किए हैं, खुद बनाए हैं, खुद तैयार किए। हाँ जी। आज आप इस पे जो मोटरसाइकिल है इसको डिस्क ब्रेक इसको सेल्फ स्टार्ट बनाने जा रहे हैं आप? हाँ, अब मैं सामान और लेने जा रहा हूँ, इंजन सेल्फ स्टार्ट लगाऊंगा और दूसरा बना रहा हूँ। इस पे इंजन सेल्फ स्टार्ट लगाओगे। तो ये आपका आइडिया कैसे आया, जैसे आप बता रहे थे? ये बहुत फास्ट है, बिल्कुल A1 चीज है। इसको कोई भी, मैं पुलिस वालों के पास जाता हूँ, चौक पर खड़े होंगे तो उनसे भी कहता हूँ भी चलान करो हमारा। वो कहते हैं नहीं जी ये साइकिल है। साइकिल है, साइकिल है, इसका चलान नहीं हो सकता। जी अगर इसके मोटरसाइकिल के पहिए पा दोगे फिर कर देंगे। जी जी। मैं कहा वो नहीं पाऊंगा, यही पाऊंगा, क्योंकि इसकी एवरेज ज्यादा है, इसकी पिकअप ज्यादा है। आप हमारे साथ चलोगे ना जी, तो ये मोटरसाइकिल से इसकी पिकअप 1.5 ही है, 1.5 गुना ज्यादा है। 1.5 गुना। वो एक चक्कर ले आएगा तो ये उतना 1.5 सफर कर जाएगा उतने में, एक चक्कर में। हाँ, 1.5 बड़ा जो। हाँ, तो एक्सीलीटर इसका जितना स्टार्ट इंजन खड़ा रहता है उससे 4 आने एक्सीलीटर लेता है। लेता है। हाँ, और जब 80 पर करोगे तो 50 पैसे ये एक्सीलीटर लेगा, बस। क्या बात है। तो अगली जी, जैसे ये आप बता रहे थे कि पहले हमने इसका इंजन आगे रखा था, बैलेंस नहीं बन पाया। ये मैंने बहुत बनाया, एक नहीं बनाया, अब तजर्बा करते करते बहुत बनाए हैं। पहले छोटे भी बनाए थे, बड़े भी बनाए हैं। वो स्प्रे वाली टोली के इंजन आते हैं चाइना के, 2 स्ट्रोक भी रखा, 4 स्ट्रोक भी रखा, वो भी हैं अभी मेरे पास। तो ये अब तैयार किया। इसकी एवरेज बहुत खूब मिलती है और बहुत सफर करता हूँ मैं, इससे 300-400 मील सफर कर जाता हूँ।
तो इसमें ये मामला जो महंगाई जैसे पेट्रोल डीजल बढ़ा हुआ है, हाँ बस उसके लिए प्रदूषण नहीं है बिल्कुल इसका, क्योंकि एक्सीलेटर थोड़ा लेता है, धुआं तो नाम निशान ही नहीं है, प्रदूषण का तो नाम निशान नहीं है। लेकिन इसके जो सिलेंसर बनाया उस पर मेहनत बहुत हुई है। हम आपको बता रहे हैं कि महंगाई के इस दौर में जहां पेट्रोल के भाव आसमान छू रहे हैं, वहां मलाकर सिंह ने एक ऐसा मोटरसाइकिल तैयार कर दिया है जो 101 लीटर में 150 किलोमीटर चलेगा और प्रदूषण भी बिल्कुल नहीं है। और खास बात यह भी है, इसका चालान नहीं कर सकते। इन्होंने जैसे बताया है कि पुलिस कर्मचारी इसको कहते हैं कि ये साइकिल है और इसका चालान नहीं हो सकता। ये कहाँ तक, कितने दूर तक जाते हो आप इस पे? मैं बहुत दूर जाता हूँ, इधर अंसार तक चला जाता हूँ, उधर मैं राजस्थान में भी निकल जाता हूँ, नौर की तरफ भी, गंगानगर की तरफ भी निकल जाता हूँ। मेरी अब योजना है, मैं मध्य प्रदेश में जाना है, गुना जिले में। अच्छा, तो यही लेके जाओगे? हाँ यही जाऊंगा, 1100 किलोमीटर इसके ऊपर जाऊंगा। मोटर से पानी से भी चला दूंगा इंजन, लेकिन वो भी बहुत ज्यादा, उसमें पानी का टैंक रखना पड़ेगा पीछे, फिर वो पानी से भी चला दूंगा इंजन। क्या बात है। सबसे बड़ी बात इन्होंने बताई कि ये पानी से भी इसको चला सकते हैं, लेकिन टैंक बड़ा चाहिए उसके लिए। हाँ टैंक चाहिए, लेकिन एक पंप जैसे ये लकड़ी का है ना, लकड़ी की अग्नि जला के उसका गैस बना के तो वो सिलेंडर में, यानी मैं कर रहा था स्टोर, वो मेरे से हुआ नहीं। मेरे को ऐसा पंप नहीं मिला जो उसको स्टोर कर दे टैंक में। अगर वो मिल जाए तो इससे भी सस्ता है, घर में लकड़ी जलाओ और गैस बनाओ, सिलेंडर भर के रखो और बस चलो, कोई पैसा नहीं लगेगा। क्या बात है, क्या बात है। लगातार हमारे साथ आप बने रहिए सिरसा तेज के लिए। हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अगर ये वीडियो आप Facebook पे देख रहे हैं तो Facebook पेज को भी लाइक कीजिए। शुक्रिया।